ये दोस्तों रिक्शा रिपेयर हो रही है JR ऑटो एजेंसी पर। और ये हमारे मिस्त्री साहब ब्रेक शू डाल रहे हैं। पूरे पानी बच्चा सबसे हाई फाई कारीगर बैठे हैं। क्या क्या ये कस्टमर्स की रिव्यू सुन लीजिए, क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हो भाई साहब? कह रहा हूँ सबसे हाई पावर मिस्त्री बैठे हैं रुपये। अच्छा, मेरी गाड़ी है, मेरी गाड़ी का रिपेयरिंग कर। क्या अच्छा मिस्त्री है, बढ़िया है, जो बोलते वही करते हैं।